बाप रे बाप, इतना जाड़ा है, लग रहा है पूरा हड्डी कर कर आ रहा है। अरे बाप रे बाप, कोई बचाओ। ए जल्दी जल्दी भागो सब। अरे भाग जाएंगे तो खाएंगे क्या? घर छोड़ के चल जाएंगे तो खाएंगे कहाँ? अरे पगला लोग, बचेगा तब तो खाएगा। व्यवस्था हम तो हो है आंगनबाड़ी में, वही। ए भाई साहब, हमको थोड़ा कश्मीर घुमा दीजिएगा। इतना दूर से घूमने के लिए आए हैं, घुमाइएगा। नहीं भाई, नहीं जाएगा, कोई और देख लीजिए। का हुआ ड्राइवर साहब, पारा का चढ़ाल है? कोई बिरनी उनी का काट दिया है मुंह में? लग रहा है मुंह में कुछ तो जमल जमल। कुछ जमल है, वो लग रहा है कि नेटा जमल है। हाँ हाँ, तोरे लिए तो जमाए हैं, आओ चाट लो आके। गोबर चट्टा कहीं का आ गया है दिमाग चाटने से, दिमाग ठंडा से जम गया। हाँ ड्राइवर साहब, एक हैंडल और टूटल है आपका, कैसे ले जाइएगा? हम नहीं बैठेंगे आप पे। ए बोलेगा ज्यादा, बार के डके से डेटे सुखाई देंगे। भागते हैं कि नहीं भागते हैं?